वेलकम बैक गाइस टू अनदर वीडियो। और आज मैंने एक नया गेमिंग कीबोर्ड खरीदा है, ये वाला जो रेजर की तरफ से आता है। सर नहीं, रेजर नहीं, रेड गियर की तरफ से आता है। हाँ, नाम है ब्लेजर, कुछ अलग हो गया था, सॉरी। और आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। ये रहा कीबोर्ड। और इसके पहले मतलब अभी तक मैं डेल का ये वाला कीबोर्ड इस्तेमाल करता था। एक वायरलेस कॉम्बो है जो बहुत ही घटिया कीबोर्ड है। इसके बारे में अगर रिव्यू चाहते तो मैं बना दूंगा। फालतू की कीबोर्ड ये वाला, हटाओ बे। और फिलहाल इसकी हम अभी अनबॉक्सिंग करते हैं। रेड गियर का नया कीबोर्ड, गेमिंग कीबोर्ड, सेमी मैकेनिकल। स्टार्ट। तो सबसे पहले बॉक्स के बारे में देख लेते हैं। ऊपर इधर लिखा मतलब लोगो है रेड गियर का, और नीचे ब्लेज लिखा हुआ है। और इस साइड में कुछ मेन हाईलाइट्स हेडिंग करके, मतलब हाईलाइट है और कुछ नहीं। और इस तरफ कुछ भी नहीं लिखा है, ऊपर सिर्फ एक गिव है, मतलब रेड गियर का लोगो है। और इस साइड को रेड गियर का लोगो है और नीचे मॉडल नंबर लिखा है MT01। और कुछ भी नहीं है। अभी हम पीछे की तरफ चलते हैं। और पीछे इधर कुछ फंक्शन मेंशन है जिसको हमें घंटा फर्क नहीं पड़ता, अगर पढ़ना चाहते तो पढ़ सकते हो। हम सीधे बॉक्स को ओपन करते हैं। सबसे पहले सील को काट लेते हैं, ब्रेक करते हैं सील को। और इधर दो लीड है, इसको पहले ओपन करना पड़ेगा। इधर नीचे की तरफ ब्लैक स्ट्रैप करके। तो सबसे पहले इन दोनों को ओपन करते हैं। और अभी बीच में एक बड़ा सा लीड है, उसको सबसे पहले ओपन करना पड़ेगा। ये बहुत ही टाइट है वैसे। और बॉक्स के लीड को सबसे पहले ओपन करते हैं हम, मतलब बॉक्स के। और लीड को ओपन करते ही सबसे पहले हमें कीबोर्ड का मतलब देखने मिलता है, जो एक सफ़ेद पेपर में रैप करके हुआ है। और बॉक्स के ऊपर, इसके ऊपर कुछ नहीं देखने मिलता। सबसे पहले कीबोर्ड को हटाते हैं। और ये कुछ अटक रहा है इधर से, इसका केबल ही अटक रहा है। और केबल किधर गया इसका? तो केबल इधर रहा, और ये है केबल। और कुछ नहीं दिखने को, मतलब दिख नहीं रहा। सबसे पहले हम कीबोर्ड को हटाते हैं साइड में। और बॉक्स में मिलता है एक रेड गियर का स्टिकर, बस और कुछ नहीं मिलता। और पूरा का पूरा बॉक्स खाली है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं मिलता। अभी हम कीबोर्ड की तरफ आते हैं। और इसकी ये है कि केबल की क्वालिटी, और केबल क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है, ठीक है। ब्रेडेड केबल मिलती है। और इधर एक डिफ्यूज़र है शायद से। और हमें एक नॉर्मल यूएसबी पिन मिलता है जिसमें गोल्ड प्लेटेड नहीं है, तो अगर मतलब जंग पड़ सकते हैं इसमें, संभाल के यूज़ करना पड़ेगा और कुछ नहीं। और अभी कीबोर्ड को हम रैप से निकालते हैं। और कीबोर्ड काफ़ी भारी है, ठीक है, काफ़ी भारी है कीबोर्ड। और भाई बहुत बिल्ड, इसकी ड्यूरेबल भी काफ़ी अच्छी लग रही है। ओहो, बढ़िया कीबोर्ड है बे। और इसके जो मतलब कीज़ है ये तुम्हें देखने को नहीं मिलेंगी, मतलब कुछ भी राइटिंग तुम्हें नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी बहुत ही लाइट है। और इसकी की क्वालिटी, मतलब ये इसमें कोई प्रिंट नहीं है, ठीक है। ये लेज़र कट की है, इसलिए तुम्हें नॉर्मल में जो राइटिंग है ये देखने को नहीं मिलेगा। और ये जो कीबोर्ड है बहुत ही ड्यूरेबल है, ठीक है। इसका पूरा का पूरा बॉडी मेटल से बना हुआ है। साउंड मिला ना, पूरा मेटल बॉडी है इसका। और पीछे की तरफ पॉलीकार्बोनेट बैक है जिसकी क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया है। और रबर स्टैप है इसमें। ये क्लिप है, जो क्लिप काफ़ी बढ़िया है भाई, इसकी क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया है। हाइट एडजस्टर, मतलब तुम इसे हाइट भी बहुत अच्छे से एडजस्ट कर सकते हो। और इसका जो वायर के लिए काट आउट है ये भी बहुत बढ़िया है। अभी चलो इसकी मतलब बटन क्वालिटी देखते हैं एक बार। और साउंड अच्छी आ रही है, मतलब पूरा मैकेनिकल कीबोर्ड फील नहीं आ रहा, लेकिन अब मैकेनिकल का धोरा धोरा बेसिक फिट टच तो आ रहा है। वैसे ये सेमी मैकेनिकल है, ठीक है। ये पूरा का पूरा मैकेनिकल कीबोर्ड नहीं है, ये सेमी मैकेनिकल है, मतलब मेम्ब्रेन और मैकेनिकल इन दोनों के बीच में है। फ्लोटिंग की के साथ आता है। और काफ़ी बढ़िया देखने को मिल रहा है, लग रहा है। फ्लोटिंग की है और ये पूरा पूरा प्लास्टिक का है, ठीक है। ये सफ़ेद सफ़ेद जो दिख रहा है ये कोई रबर नहीं है, ये प्लास्टिक का है, इसलिए फ्लोटिंग कर रहा है ऐसे। और तुम्हें धीरे धीरे आवाज़ भी आ रही होगी। और इधर स्पेस बार के नीचे कुछ स्प्रिंग जैसा लग रहा है। अच्छा, ये सारे के की को एक साथ लगाने के लिए है। और इसकी फील मैकेनिकल कीबोर्ड जैसी आ रही है, ठीक है। अभी तुम्हें शायद से मतलब इसके अंदर कुछ जैसे दिख नहीं रहा होगा।
और वैसे इसकी टाइपिंग फील काफ़ी बढ़िया है, ठीक है, काफ़ी बढ़िया लग रहा है। अभी चलो हम इस बार इसके लाइट को ऑन करते हैं। तो अगर तुम इसको फंक्शन की और पेज डाउन को दबाओगे तो फिर लाइट ऑफ होगा, और अगर पेज अप को दबाओगे तो फिर ये इसका जो लाइट है ये ग्लो करेगा। और अभी तुम्हें अक्सर पूरी तरह से साफ साफ दिख रहे होंगे, मेरे को मालूम है। अभी एकदम लाइट ऑफ करके देखते हैं और लाइट डिम करते हैं। हाँ, ये बंद हो गया और इसके बाद ये फिर से ऑन हो गया। और ये अगर तुम इसमें स्क्रीन लॉक दबाओगे तो फिर ये ब्रीथिंग मोड में चला जाएगा। और 3 कलर मिलते तुम्हें, रेड, ब्लू और पर्पल, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कलर मिलता। और ये बार बार से कॉन्टिन्यूसली चेंज होता रहेगा और काफ़ी बढ़िया लग रहा है देखने में। और अगर तुम इसके लाइट को कॉन्टिन्यूसली चेंज मतलब को नहीं चेंज करना चाहते हो, मैं वैसे इसके रेड लाइट रखने वाला हूँ, मुझे रेड ज़्यादा पसंद है और काफ़ी बढ़िया लग रहा है देखने में। तो ठीक है गाइज, आज के लिए इतना ही। अगर तुम्हें ये वाला वीडियो पसंद आए तो फिर वीडियो को लाइक करो। अगर चैनल पे नए आ चुके हो तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो। और ये कीबोर्ड कैसा आया नीचे मतलब कैसा लगा नीचे कमेंट में ज़रूर बताना। और इसके बाद से मतलब हम जितने भी लाइव स्ट्रीम करेंगे या फिर जितने भी गेम खेलेंगे, मैं हर किसी में ये वाला कीबोर्ड यूज़ करने वाला हूँ। तो आज के लिए इतना ही। तुम लोगों के साथ फिर से मुलाकात होगी दूसरे किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।